व्यूवर्स, मैं आपका होस्ट डेयरी गाइड मोहम्मद शुक्रल्ला और आप देख रहे हैं एनिमल इन्फार्मर टीवी। आज हम मौजूद हैं, आपको दिखाने लाए हैं एक ऐसा फार्म जो मेरे दोस्त मेरे मोहसन मुफ्ती मोहम्मद इकबाल साहब मेरे कोलीग हैं, एआई टेक्नीशियन भी हैं, वेटरनरी डॉक्टर। तो उनके फार्म पे आए हैं। फार्म भी दिखाते हैं आपको, शेड भी दिखाते हैं और उनसे भी मिलवाते हैं और पूछते हैं उनसे तरीक़ाकार कि कैसे उन्होंने फार्म शुरू किया था, कब शुरू किया था, कितने अरसे में गेन किया ख़ुद को उन्होंने। ये माशाल्लाह से चोलिस्तानी गाय है, इसके साथ एक चोलिस्तानी और खड़ी है। और ये जो बड़े सींगों वाली गाय है कौ है। ये वाली गाय जो है ये ब्राह्मण की माँ है। इस पे हमने ब्राह्मण रखा था, अब थोड़ी सी कमज़ोर है, घास वगैरह नहीं डल रहा सही तरह से। ये चोलिस्तानी और ये वो सेंटर वाली भी चोलिस्तानी। इस पे सब कौन सा रखा हुआ है? नुकरा है इस पे जो नुकरा रखा है। पहले इसका जो फला है वो भी दिखाते हैं आपको, वो भी प्यारा था, ये दिखाते हैं आपको। ये चोलिस्तानी है जी, इस पे भी नुकरा है। ये चोलिस्तानी वहड़, इसकी माँ जो है वो मर गई थी, टॉर्शन हो गया था इससे, तो वो टॉर्शन निकाला था तो माँ इसकी मर गई थी। ये देखें, ये इस चोलिस्तानी गाय का जो है वो वहड़ है। ये भी ब्राह्मण रखा था माशाल्लाह से। नाफ चालर को हान देखें इसकी, तो ये तकरीबन 4 माह की है जी माशाल्लाह से। और ये भी वहड़ खड़ी है, इसे भी हमने एआई की थी फ्रीजियन। ये देखें जी माशाल्लाह से, ये इसकी 7 माह उम्र है। ये एआई भी हमने ख़ुद की थी। वो गाय खड़ी है जिसका मैंने दिखाया है आपको, रिज़ल्ट में सही नहीं आ रही। ये वाली गाय है, इस पे हमने ये ब्राह्मण एआई की थी और माशाल्लाह से ये देखें 7 माह की है ये बच्ची। तो ये जानवर हैं जी। और ये मैंने दिखाई आपको फ्रीजियन पे, जो फ्रीजियन एआई की थी हमने वो। और ये झोटियाँ हैं। गर्ज ये कि ये तमाम जानवर जो हैं हमने 2, 4, 5 जानवरों से जो है वो स्टार्ट किया था। आज माशाल्लाह से ये देख लें कितने हैं जानवर माशाल्लाह मुफ्ती साहब के पास। और अब मुफ्ती साहब से पूछेंगे कि कितने जानवरों से उन्होंने शुरू किया था और क्या क्या तरकीबात वो यूज़ करते हैं, खुराक क्या डालते हैं, और अब जो है वो उनके पास कितने जानवर अडल्ट हैं, कितने इन मिल्क हैं, कितने प्रेग्नेंट हैं, सब कुछ पूछते हैं उनसे। तो आइए चलते हैं मुफ्ती साहब के पास। वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। जी हमारे दोस्त हैं मुफ्ती मोहम्मद इकबाल साहब, एआई टेक्नीशियन। मैंने आपको पहले भी बताया है कि हम दोनों इकट्ठे ही DRDF से कोर्स करके आए थे। तो मुफ्ती साहब की हाल ने, ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त। अच्छा सर, ये किन्ने जानवरों तो शुरू किया सी आप फार्म? सर जी मेरे को 3 जनवरी से अच्छा। तकरीबन 3 साल पहले। अच्छा 4 साल बस शौक लगे है, लोगों ने देखिया है कि इनकम नहीं है कि जिम्मेदारा दे विच सही है, बिल्कुल भी ठीक है, ते खर्चे ही पूरे नहीं होंदे। ते फिर अल्हम्दुलिल्लाह एक पैसे बचा के 3 जनवरी तो स्टार्ट किया है। सही है, अल्हम्दुलिल्लाह हुनर साढ़े को अपना है सी, सही है, तालीम है सी, सही है। अच्छा सीमा रखिया है। गाइयां ते बहुत कोई नस्ली अच्छी नहीं खरीदियां, आम नॉर्मली मंडियां चो खरीदियां ने, सही है, खरीद करके। लेकिन इंप्रूव जो किया है उन्होंने, सीमन रखे वो अच्छा सीमन खुद रखे। मतलब रिजल्ट तेरे सामने आएगा, सही है, देख लो सारे अपने ही है सही है, तैयार कीतियां। नेक्स्ट प्रेगनेंट भी है सही है, ते अल्हम्दुलिल्लाह शुरू कीतियां माशाल्लाह। 3-4 गाइयां थोड़े सारे बच्चे ने फाला प्रेगनेंट हुई खड़ी हैं, जिन्नियां भी। ये भी प्रेगनेंट है, नाल वाली भी प्रेगनेंट है, सही है, वो भी है, पहले वाली भी प्रेगनेंट सही है। ये सारे नु केड़े टीके रख रहे हो? सर मैं नस्ल देख के टीके रखी दिया कि मसलन वो है प्योर साहिवाल जानवर है कि पहली बच्ची हैगी है, सही है, हुन दोंदी हुई है, सही है, और 4 महीने दी प्रेगनेंट हैगी है। माशाल्लाह। उसने साहिवाल ही रखिया, जिस तरह ब्रीड रूल हैगा, एक्ट हैगा, उसके मुताबिक ही चोलिस्तान ते चोलिस्तान, साहिवाल ते साहिवाल क्रास है। तो उसके उत्ते सानू है कोई मिल जाता है कि उसके उत्ते जो मर्जी रख लो, फ्रीजन वगैरह, फ्रीजियन रख लो, जो मर्जी रख लो। गाय देख के शक्ल सूरत देख के रखी है, बाकी अल्लाह तबारक व तआला रंग लाना है जिस तरह का जानवर आवे। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ ਜਾਨਵਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਖੜਾ ਜਾਨਵਰ, ਪੁਰਾਣੇ ਜਾਨਵਰ ਜਿੱਥੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ? एक गाय खड़ी है फ्रीजियन हैगी है जी। ये गाय है जी फ्रीजियन। ये पुराने जानवरों में से सिर्फ खड़ी है ये गाय, बाकी सब जो हैं वो। मैंने बेची है सर, वो बहुत खूबसूरत जानवर था, नुकरा पीछे। अच्छा, कल मैंने सेल कर दिए। क्रास गाय थी पीछे, वो नुकरा सीमन रखा था। नुकरा तो प्योर तो नहीं आया, थोड़ा टूट गया कलर में आके हल्का सा। अच्छा, तो लेकिन झालर नाफ और उसका हम्प जो है बहुत ही प्यारा है, ग्रोथ बहुत प्यारी। 1 से 5 दिन उसकी पहले पार्चुरेशन हुई है गाय की। मैंने सेल किए
और घर में ही दिया आज अपने रिश्तेदार। अच्छा सर, पहले गांव के अंदर था आपका ये जो जानवर? गांव के अंदर था अल्हम्दुलिल्लाह, पहले गाँव में था। अब ये शेड वगैरह बनाया आपने? वहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी थी, हीट थी बहुत ज़्यादा, खड़ा हुआ नहीं हुआ जा रहा था 2 मिनट हमें भी। जानवर क्या करते, मोटे नहीं हो रहे थे, कमज़ोर थे बहुत। अल्हम्दुलिल्लाह ये अभी गांव में थे, हट के मैंने नेस्ले से मैंने करके आया हूँ, वो क्या कहते हैं, 1 महीने का कोर्स जी, फार्मिंग का। अच्छा, तो फार्म का उसूल यही है कि आबादी से थोड़ा हट के होना चाहिए। इसलिए मैं थोड़ा सी ज़मीन है मेरी, आबादी बिल्कुल करीब है ही नहीं, नामो निशान नहीं है। आबादी हमसे दूर है, 1 मुरब्बा 2 मुरब्बे दूर है। सही। तो मैंने अपनी ज़मीनों में, या आप थोड़ा दिखा दें, व्यूअर को दिखा दें कि मैंने ज़मीनों में अपने में बनाया है ये फार्म। यानी कि आपने 2-3 जानवरों से माशाल्लाह से इतने जानवर किए हैं। अभी मेरे पास 20 जानवर हैं। सही। इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बरकत है, अल्लाह तबारक व तआला दे रहा है। सही। तो भैंसों को भी यही कर रहे हैं? भैंस सारी है, ये प्रेग्नेंट है, ये करीब है, सोने के करीब है। सही। ये भी यही की है, ये भी करीब है, इसको भी यही की है, वो है, उसको भी यही की है, इसको भी। सही। बुल का खर्चा सर नहीं उठा सकते हैं बिल्कुल, बुल का खर्चा जो है ना। सही। तो पानी ये खाले वगैरह का, नहर वगैरह का ही पानी कुआं बनाया है बाहर मैंने, उसमें नीचे का पानी तो कड़वा है, ज़्यादा कड़वा नहीं है, मुनासिब है। बाहर मैं इसमें नहर का पानी डालता हूँ, वीकेंड में हमारी बारी होती है पानी की। सही। तो वो भर जाते हैं उसमें, फिर मैंने मोटर लगाई है 12 वाट की, बैटरी पे चलती है। सही। वो सामने नीचे टैंक है, सही। भर लेते हैं। जानवर कुछ खुले छोड़े हुए हैं, कुछ जो है वो जो तंग करते हैं, मारते हैं, आपस में लड़ते हैं। अभी आदत नहीं है जानवरों की, तो कुछ खुद पी लेते हैं, कुछ को खोल के पिलाना पड़ता है। तो आप क्या पैगाम देंगे फार्मर्स को या व्यूवर्स को इसके बारे में, फार्मिंग के बारे में? मैं तो कहूँगा माशाल्लाह बहुत अच्छा काम है जिनके पास। अगर आप ये चाहें कि हाँ भी पैसे बहुत आएंगे, 15-20 जानवरों से स्टार्ट करें, तो सर ये तो नामुमकिन है। अल्लाह ने करोड़ों दिए हैं तो ठीक है, लेकिन हमारे जैसे औसत लोग हैं जो बेचारे, थोड़ी सी ज़मीन है, इनकम इतनी ज़्यादा नहीं है, तो चंद जानवरों से, 1 जानवर के पैसे हैं, 1 जानवर खरीद लो, 2 के हैं, 3 के हैं, 4 के, जितने भी पैसे हैं ना, उसे स्टार्ट लो, उसी को आगे इम्प्रूव कर लो, उसी को बढ़ा लो। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने तो सबक लिया है, दोस्तों को भी बताता हूँ, तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह किया इम्प्रूव, तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रिजल्ट आया। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया आपने। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास जो जानवर है ना, अल्हम्दुलिल्लाह मेहनत है, अल्लाह रंग लगाने वाली अल्लाह की ज़ात है, साल के बाद वो बच्चा दे देती है माशाल्लाह। अभी मेरे पास गाय का जो सेल की है, बड़ी ईद से 2 दिन पहले उसने बछड़ी दी थी, वो बरहमन की, जिसको आपने सीमन रखा था। जी जी। बड़ी, हाँ। तो अभी जो है वो बड़ी ईद से 5 दिन पहले दोबारा उसने बच्चा दिया, यानी कि साल से भी पहले। सही। तो ये है कि मेहनत करे आदमी, चिल्ला के सोने के 2 महीने के अंदर 2 महीने के बाद जो है उसको पे सिमर रख दे, जब तक कि उसको ना रखे ना तो सुकून ना आए उसको। सही। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह तबारक व तआला। ठीक है जी, आपने टाइम दिया हमें, बहुत शुक्रिया आपका। तो आप व्यूवर से कह दें कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, व्यूवर से कह दें कि मेरा चैनल सर सब समझते हैं, जिसको कहीं से फ़ायदा पहुंचे तो बदले में हमें भी कुछ दे, वो यही है कि सब्सक्राइब करें और इसको लाइक शेयर कर दें वीडियो को। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया जी। पहुंचा रहे हैं आप, हमें भी कुछ ना कुछ फ़ायदा पहुंचाएं। बहुत शुक्रिया जी। ये देख लें जी, ये फार्म देखा आपने माशाल्लाह से मुफ्ती साहब का। ये देखें जी, ये पानी वाली जगह, और ये देख लें, ये खुरली आ गई पक्की, और जानवर खुले हुए हैं, बांधे नहीं हुए, बिल्कुल खुले हुए हैं जानवर। ये थोड़ा सा अभी कुछ ही दिन हुए हैं इन्होंने बनाया है, तो इसलिए अभी दरवाज़ा नहीं लगाया। तो ये देख लें माशाल्लाह से, इन्होंने अभी पोर्शन बनाएंगे, अभी शुरू किया है, अभी पोर्शन बनाएंगे कुछ ही दिनों के अंदर। तो ये इन्होंने शेड बनाया है छोटा सा। तो ये देख लें, दूर दूर तक आबादी नहीं है, ये दूर दूर तक इन्होंने आबादी नहीं है। इनको पानी वाला आपको तालाब भी दिखाते हैं जो इन्होंने बनाया हुआ है, और घास वाली जगह भी दिखाते हैं जहाँ पर ये घास, ये बाहर टोका मशीन लगाया हुआ है इन्होंने, ये घास पड़ा है। और ये देखें प्लेट पे बैटरी लगाई हुई है, क्योंकि ये चक से दूर है, गांव से दूर है, रिहाइश से, रेजिडेंस एरिया से दूर हैं, तो इसलिए यहाँ पे जो है वो कोई मुनासिब जगह नहीं है। ये देख लें, ये गांव से दूर है, ये बाहर से नक्शा दिखा रहा हूँ मैं आपको। ये बंकर जो है ये बनवाया था इन्होंने साइलेज के लिए, तो एक वो कमरा है छोटा सा इन्होंने बनाया हुआ। तो आपको दिखाता हूँ कि इन्होंने पानी वाली जो जगह है वो कैसी बनाई हुई है, वो दिखाते हैं आपको। ये देखें जी, ये मोटर लगाई हुई है इन्होंने, ये 12 वोल्ट की मोटर है। यहाँ पे बैटरी रख के इन लकड़ियों के ऊपर तो चलाते हैं। ये इन्होंने बनाया हुआ है पानी के लिए कुआं, माशाल्लाह से खर्चा किया हुआ है अच्छा खासा। ये देखें, ये पानी के लिए कुआं बनाया हुआ है, और ये खाला है। जी जी,
अभी नई पाइप लाइन हमने, ये देखो ना पाइप नजर आ रहा है, हमने डाल दिया है। जी जी ये पाइप डाल दिया, कनेक्शन कर देंगे, मोटर उधर अंदर ही लगेगी टैंक, जहाँ शेड में ही। जी जी जब जरूरत हुई चला ली, टैंकी भर ली तो फिर कर लिया। तो ये भी इंशाल्लाह इंतजाम करिए। शुरू आपको पता है कि हमें 2 महीने हुए हैं। जी जी तो बिल्कुल काम बिल्कुल। जो है ऐसा ऐसा हो रहा है। ये बहुत बड़ा कुआं मैंने बनाया। सबसे पहले तो पानी का इंतजाम, सही। पानी का इंतजाम किया सबसे पहले। तो इसी खाले में से सर जो है बिल्कुल ये खाला है। सही, इसी हम ये खाले में से इसी से पानी आता है। ये पाइप लगा हुआ है। ये पाइप, हाँ, जी जी, इससे ये पानी पाइप जो है वो अंदर जाता जाता है, कुएं के अंदर जाता है, यहाँ से ये पाइप लगा हुआ है जी, हाँ, पानी आता है और इसमें ये पाइप स्टोर लगा हुआ कर लेते हैं हम। सही यहाँ से निकाल के फिर पानी को जानवरों को पिलाते हैं। सही। ये पानी का कुआं भी आपने देख लिया जी, आपने वो